अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है उमैर अमजद और आप देख रहे हैं उमैर की दुनिया। जी आज माशाल्लाह 5 अप्रैल है, दिन हफ्ते का। आज फिर से मौजूद हैं जनाब दीना मंडी। चलते हैं दोस्तों, आपको मंडी के रेट वगैरह लेकर देते हैं। और आज टाइम तो 11 को हो गया, लेट हो गया मंडी आते आते, पर फिर भी आपको जो है ना मंडी के जो रेट है ना ये लेके देते हैं। माशाल्लाह जी खूबसूरत राजनपुरी बकरा है जी, भाई से रेट वगैरह लेते हैं। जनाब दोंदा है ये खीरा है? पक्का खीर में लाख जैसी दोंदा। चलो तो कितने पैसे मंगने हो इसने? 1,10,000 हो जैसी कमी पेशी ठीक है। तो केड़ी जगह ने हो? बोड़िया। कोई नंबर अपना बोलो ना। 0307 57 57 58 696 बोड़ियाँ के जी। जिस भाई को समझ आए रब्ता कर सकता है, कमी पेशी हो जाएगी। माशाल्लाह खूबसूरत बकरा है, कुर्बानी के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। माशाल्लाह जी 2 खूबसूरत बकरे हैं और मंडी में दूर कोनी जी। दंदू के ने दोंदे ने दोए दोंदे ने सही है। तो इन्हों की कीमत क्या है? इन्होंने कीमत है 1,10,000। 1,10,000 जी। ते कोई नंबर शंबर आए तो बोलो ना अपना। 0344 2159 899। तो केड़ी जगह ने हो? सराएं दे। माशाल्लाह जी खूबसूरत बकरे हैं, कोई भाई इनसे रब्ता करना चाहे तो कर सकता है, कमी पेशी इंशाल्लाह हो जाएगी। माशाल्लाह जी एक और शेरा प्रिंट में खूबसूरत बकरी है जी चाचू जान के पास, तो इनसे रेट वगैरह लेते हैं। उम्र इसनी के हो सी? नवी बकरी लवी है, सही है। चौकी 4 दा। पैसे शैसे इसने? अच्छा जोड़ा भी माशाल्लाह। ये जो एक के ले लिया ले ले ये ले ला माशाल्लाह जी जोड़ा है इसके साथ। तो इसने पैसे कितने सारे ने जेड़े? 90,000 से। तो केड़ी जगह ने हो? रांझे मैर सही है। तो कोई नंबर बोलो ना अपना। 0305 51 47 808 रांझे मैरे ने सही है। और कमी पेशी हो जाएगी मजीद भी? ठीक है सर, सही है, ठीक हो। माशाल्लाह जी ये भाई के पास खूबसूरत बकरियों का जोड़ा जी। बड़ी बकरियां लंबाई में भी अच्छी हैं और कद काट में बहुत अच्छी हैं, तो इनसे रेट वगैरह लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम लाला, इन्होंने उम्र शुमर की हो सी? छिगियां मतलब दुआ दुआ सूओ सो सही है। तो इन्होंने पैसे कितने ने? चिट्टी ने कितने ने? दोवां ने दाज छोड़ो 2,60,000 मतलब 1,30,000 सही है। तो केड़ी जगह ने होता है? तला गांग ने हो? तो कोई रब्ता नंबर बोलो ना। 0320 1599 031। खूबसूरत जी हफीज़ नाम है इनका जी। खूबसूरत बकरियां हैं, कमी पेशी हो जाएगी। जिस भाई को समझ आए रब्ता कर सकते हैं इनसे जनाब। माशाल्लाह जी खूबसूरत तुर्की दुम्बे हैं, थोड़े क्रॉस में हैं पर है खूबसूरत हैं जी। केड़ी जगह ने हो लाला? सियाले ने। तो इन्होंने उम्र शुमर की हो सी? 4 महीने। तो इन्होंने पुट्ठे ने हिसाब से बेचने किस तरह बेचने हो? के इन्होंने कीमत के दसनी हो? कीमत 32,000। तो केड़ी जगह ने हो? सियाले का कोई नंबर बोलो ना अपना। 0344 50 13 192। कोई बंदा रब्ता करे प्यार मोहब्बत हो जाए ना? चलो सही है, ठीक है। माशाल्लाह जी खूबसूरत बकरे हैं जी मंडी में, दीना मंडी में। इन्होंने उम्र क्या है? 14 लाख जसन दोंदे दोंदे हो जासन भाई? अल्लाह करती हो जासन साल भी तक। तो इन्होंने पैसे कितने मंगने हो? 65। केड़ी जगह ने होता? बोड़िया। को नंबर बोलो ना अपना। 0301 56 81 567। कमी पेशी हो जाए कोई रब्ता करे था? सही है। माशाल्लाह जी एक और खूबसूरत बकरी है जी दीना मंडी में, साथ 2 बच्चे हैं, बहुत ही खूबसूरत माशाल्लाह। बकरी नी के उम्र हो सी? बकरी 4 दांत है। 4 दांत। ते नाल जड़ा जोड़ा वै जी नर इन्नी उम्र के हो सी? ए महीने ने सही है।
तो इन्होंने कितने के पैसे मंगने हो? मोल वैसे करने 70 डेढ़ नहीं दे छोड़, और भी मजीद कमी पेशी हुई जो कर सही है। तय केड़ी जगह ने हो? तलागांग ने। तो कोई रबता नंबर बोलो ना। 0323 5950 112। सही है जी, तलागांग के जिस भाई को समझ आए इनसे रब्ता कर सकता है। और भी इनके पास माल जो है ना बहुत होता है माशाल्लाह जी। दो खूबसूरत बकरे हैं और दीना मंडी में। इन्होंने क्या उम्र है? लाज जसन दोंदे। सही है। तो इन्होंने कीमत क्या है? 95,000 दवा ना है तक होना चाचू 95,000। तो केड़ी जगह ने हो? बोड़ियाँ। तो कोई नंबर आए तो बोलो ना। नंबर 0331 53 98 509। बोड़ियाँ के हैं जी, जिस भाई को समझ आए इनसे रब्ता कर सकता है, कमी पेशी हो जाएगी जनाब। माशाल्लाह जी खूबसूरत बकरे हैं जी दीना मंडी में। दो और बकरे, तो इनको रेट शेट लेते हैं इनका। इन्होंने क्या उम्र है? दो दिन। सही है। तो इन्होंने कीमत क्या है? 1,10,000 मतलब 55,000। सही है। तो केड़ी जगह ने हो? काला गुजरा। तो नंबर बोलो ना अपना। 0304 1374 802। खूबसूरत बकरे हैं जी, इस भाई को समझ आए रब्ता कर सकते हैं, इंशाल्लाह कमी पेशी हो जाएगी। काला गुजरा के ये भाई। माशाल्लाह जी मंडी का सबसे बड़ा बकरा जो मेरे नज़र में आया है, बहुत ही खूबसूरत माशाल्लाह मक्खी जीना बकरा है, बहुत ही खूबसूरत। दंदू के वे चेक कराओ माशाल्लाह जी खूबसूरत बकरा, दोंदा बकरा। इसने कितने पैसे ने फाइनल? 1.5 लाख। सही है। तै ओ जैसी प्यार मोहब्बत केड़ी जगह ने हो? नकोदर जलो चक ने। तै कोई नंबर बोलो ना। 0318 082 0272। माशाल्लाह खूबसूरत बकरा है जी, जिस भाई को समझ आए रब्ता कर सकता है। 1,50,000 इसकी डिमांड कर रहे हैं, इंशाल्लाह कमी पेशी हो जाएगी जी। दोस्तों ये थी आज की दीना मंडी की अपडेट। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और मज़ीद वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।